إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ہر طرح کی تعریف اس اللہ کے لیے ہے جو سارے جہان کا پالنہار ہے درود و سلام نازل ہوں اللہ کے تمام نبیوں پر خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر محترم حاضرین اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو پیدا کیا مذہب اسلام کا پیروکار بنایا اس پر ہم اللہ کا جتنا شکر ادا کریں کم ہے دنیا میں جتنے انسان ہیں چھوٹا ہو یا بڑا اس سے اچھے کام بھی ہوتے ہیں برے کام بھی ہوتے ہیں لیکن ایک مومن کا معاملہ یہ ہے کہ جب وہ نیکی اور اچھائی کا کام کرتا ہے تو اللہ سے دعا کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی اس نیکی اور اچھائی کو قبول کر لے اور جب کوئی گناہ کا کام کرتا ہے تو اس سے ندامت کا احساس ہوتا ہے اور اللہ سے توبہ اور استغفار کرتا ہے کہ اللہ اس کے گناہ کو معاف کر دے یہی سچے مومن کی پہچان ہے بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ گناہ کا کام نہیں کرتے ہیں یا ان سے غلطیاں نہیں ہوتی ہیں یہ سوچنا کہ گناہ نہیں کرتے ہیں یہی گناہ ہے کوئی آدمی یہ سوچے کہ اس سے غلطی نہیں ہوتی ہے یہی بڑی غلطی ہے اس لیے کہ جب آدمی یہ سوچتا ہے کہ وہ گناہ نہیں کرتا ہے جب وہ یہ سوچتا ہے کہ اس سے غلطی نہیں ہوتی ہے تب وہ بڑے بڑے گناہ بڑے بڑی غلطیاں کر ڈالتا ہے اور اس کو احساس ہی نہیں ہوتا تو سب سے پہلے ہمارے ذہن میں یہ بات بیٹھنی چاہیے کہ ہر انسان سے خطا ہوتی ہے ہر انسان سے غلطی ہوتی ہے بڑے سے بڑا نبی پیغمبر ہر ایک سے بشری غلطیاں ہوئی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث ہے سنن ترمذی کی بارہا آپ نے سنی ہوگی کل بنی آدم خطاؤن وخیر الخطائین التوابون ہر انسان سے غلطی ہوتی ہے لیکن سب سے بہتر انسان وہ ہے جو خطا کرنے کے بعد غلطی کرنے کے بعد توبہ کر لیتا ہے توبہ کون کرے گا
जिसको एहसास हो कि मुझसे गलती हुई, जिसको एहसास हो कि उससे गुनाह हुआ, तो सबसे पहले हम अपने ज़हन और दिमाग में ये बात बैठा लें कि हर इंसान से गलती होती है, हर इंसान से गुनाह होता है। अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि मोमिन का मसला कैसा है, वो छोटी सी छोटी गलती भी करता है तो उसको एहसास होता है कि वो एक बड़े पहाड़ के नीचे है और उसके ऊपर एक पहाड़ का टुकड़ा है। अगर वो जल्दी से तौबा कर लिया तो ठीक है, वरना पहाड़ उसके ऊपर गिरेगा और वो मर जाएगा। ये मोमिन की मिसाल है। लेकिन फासिक, फाजिर, गुनहगार, उसकी मिसाल कैसी है? उसको ऐसा एहसास होता है कि बड़े से बड़ा गुनाह कर लेता है, लेकिन ऐसा एहसास होता है कि उसके नाक पे एक मक्खी बैठी थी और उसको हटा दिया। तो हम और आप इस हदीस की रोशनी में सोचें कि हम कौन से कैटेगरी में हैं। उस कैटेगरी में हैं कि जिसको गुनाह करने के बाद ये एहसास होता है कि अगर वो तौबा नहीं किया तो पहाड़ उसके ऊपर गिरेगा, वो मर जाएगा, या उस कैटेगरी में हैं जो ये सोचता है कि उसके नाक पर मक्खी बैठी थी और हाथ हिलाया और उड़ गई। अगर इस हदीस पर गौर करें और अपनी जिंदगी के बारे में गौर करें तो हमें किसी से पूछने की जरूरत नहीं है, हमें खुद एहसास हो जाएगा कि हम ईमान के किस मेयार पर हैं। मेरे भाइयों, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कायनात के सबसे अच्छे इंसान, हमारा यह अकीदा है कि आपसे बेहतर और अच्छा आज तक कोई पैदा नहीं हुआ और क़यामत तक कोई पैदा नहीं होगा। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे अफजल, सबसे बेहतर, सबसे नेक होने के बावजूद भी हमेशा अल्लाह से तौबा और इस्तग़फ़ार किया करते थे। सही मुस्लिम की हदीस है, आपने फरमाया अय्युहन नास तूबू इलल्लाह, ऐ लोगो अल्लाह के हुजूर में तौबा करो। या अय्युहन नास तूबू इला रब्बिकुम, अपने परवरदिगार के हुजूर में तौबा करो। फवल्लाही इन्नी ला तूबू इलल्लाहि अज़्ज़ा वजल फिल यौमि 100 मर्रा, अल्लाह की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, मैं अल्लाह के हुजूर एक दिन में 100 मर्तबा तौबा करता हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के हुजूर में एक दिन में 100 मर्तबा तौबा करते हैं। आपसे कौन सी ऐसी गलती होती थी, आपसे कौन सा ऐसा गुनाह होता था कि आप 100 मर्तबा तौबा करते हैं? बाज़ रवायतों में अक्सर 70 मर्रा, 70 से ज्यादा मर्तबा तौबा करता हूँ। मालूम ये हुआ कि कुछ गुनाह ऐसे हैं जो इंसान को मालूम पड़ जाते हैं और कुछ गुनाह ऐसे हैं जिसका एहसास इंसान को नहीं होता है। अगर हम तौबा और इस्तग़फ़ार करते रहेंगे तो हमारे वो गुनाह जिसका एहसास होता है उससे तो हम तौबा कर लेंगे, लेकिन वो गुनाह जो लाशऊरी में जिसका एहसास नहीं होता है, मुसलसल तौबा और इस्तग़फ़ार की वजह से हमारे वो गुनाह भी माफ़ हो जाएंगे। तो हमें चाहिए कि हम तौबा और इस्तग़फ़ार का एहतमाम करें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिन में 100 मर्तबा अल्लाह से तौबा करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 70 से ज़्यादा मर्तबा अल्लाह से तौबा और इस्तग़फ़ार किया करते थे। तौबा और इस्तग़फ़ार करना यह अंबियाए किराम की सुन्नत है। अगर कोई शख्स तौबा और इस्तग़फ़ार करता है तो उसको खुश होना चाहिए कि वह अंबिया की सुन्नत पर अमल कर रहा है। चुनांचे आप कुरान मजीद पढ़ेंगे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका का मुताला करेंगे तो आपको मालूम होगा कि दुनिया में जितने नबी, रसूल, पैगंबर आए, उन्होंने अल्लाह के हुजूर में आजिजी और इनकिसारी के साथ तौबा का और इस्तग़फ़ार का एहतमाम किया। सबसे पहले नबी और जो सबसे पहले इंसान हैं जिनको अल्लाह ताला ने अपने हाथ से बनाया, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, जब इनसे गलती हो गई, शजर ममनुआ को खा लिया,
تو انہوں نے فوراً اللہ سے توبہ کی, کیا کہا؟ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. جنت میں ہیں اور ابلیس نے, شیطان نے جنت میں بہکا دیا, شجر ممنوع کھلا دیا, فوراً اپنی غلطی کا احساس ہوا, رب دو جہاں کے حضور میں توبہ کی, ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. ہمارے باپ آدم نے غلطی کی تو ان کو اپنی غلطی کا احساس ہوا, انہوں نے توبہ کیا. ہمیں بھی اپنی غلطی کا احساس ہونا چاہیے اور توبہ کرنا چاہیے. آگے بڑھتے ہیں. آدم ثانی حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام 950 سال تک اللہ کے دین کا پرچار کرتے رہے, اور جب اللہ کا عذاب آیا پوری دنیا ڈوب گئی, اب ان کا بیٹا کنعان خود ڈوبنے لگا. اپنے بیٹے سے کہا, بیٹا کشتی میں آ جاؤ. کہا, نہیں, میں جودی پہاڑ پر چڑھ جاؤں گا. باپ بیٹے کے درمیان یہ گفتگو ہو رہی تھی, یہاں تک کہ پانی کا تھپیڑا آیا اور کنعان نوح علیہ السلام کے سامنے پانی میں ڈوب گیا. شفقت پدری, باپ کی محبت نے جوش مارا. پیغمبر نبی ہونے کے باوجود اللہ سے دعا کرتے ہیں, اے اللہ, میرا بیٹا میرے سامنے ڈوب گیا, تو نے وعدہ کیا تھا کہ تمہارے اہل کی حفاظت کروں گا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا, انہو لیس من اہلی, اے نوح, وہ بیٹا تمہارے اہل کا نہیں ہے, اس لیے کہ وہ ایمان نہیں لایا, وہ ایمان کے تقاضوں کو پورا نہیں کیا, اس لیے وہ آپ کے اہل سے نہیں ہے. فوراً حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی غلطی کا احساس ہوا, اللہ تعالیٰ نے ڈانٹا, حضرت نوح علیہ السلام نے توبہ کیا, استغفار کیا, کہا, اے اللہ, مجھے معلوم نہیں تھا, میں اپنے بیٹے کی محبت میں پڑھ کر کے اپنے باپ کا حق ادا کیا تھا. اللہ تعالیٰ نے کہا, نہ تم اس کے باپ ہو نہ وہ تمہارا بیٹا. کیوں؟ اس لیے کہ وہ تمہارے مذہب سے کٹ چکا ہے. آج باپ کی محبت, بیٹے کی محبت اسی وقت تک کارگر ہو سکتی ہے جب وہ ایمان کے تقاضوں کو پورا کرنے والے ہوں. جو ایمان کے تقاضوں کو پورا نہیں کرتے ہیں وہ نہ باپ ہو سکتا ہے نہ بیٹا ہو سکتا ہے. میرے بھائیوں, نوح علیہ السلام نے اپنی غلطی کا احساس کیا, اللہ سے توبہ کی. حضرت موسیٰ علیہ السلام اولو العزم پیغمبروں میں سے ہیں. صبح کو نکلے, دو آدمیوں میں جھگڑا ہو رہا تھا, ایک ان کے قبیلے کا تھا, دوسرا دوسرے قبیلے کے تھا. جب دونوں کا جھگڑا دیکھا, انہوں نے اپنے قبیلے والے کی مدد کی, سامنے والے کو ایک گھوسا مارا. بڑے طاقتور تھے, بہت مضبوط تھے. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک منہ کا فواقض موسیٰ, موسیٰ علیہ السلام نے ایک گھوسا مارا, فقضا علیہ, اس کی موت ہو گئی, ایک ہی گھوسے میں مر گیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام پریشان ہوئے, بھاگ کے گھر آئے, اللہ سے توبہ کی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی توبہ کو قبول کیا. اللہ نے فرمایا, رب انی ظلمت نفسی, اے میرے پروردگار, میں نے اپنے نفس پر ظلم کر لیا, اے اللہ, تو مجھے معاف کر دے, اگر تو معاف نہیں کرے گا تو کوئی مجھے معاف کرنے والا نہیں. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی غلطی کا احساس ہوا. آدم نے توبہ کیا, نوح نے توبہ کیا, موسیٰ نے توبہ کیا, حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام, جن کو مچھلی والے نبی کہتے ہیں, حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام کشتی میں سوار ہوئے, اللہ کے حکم کے بغیر یہ اپنی بستی سے نکل گئے, اور جب انہوں نے کشتی میں چھلانگ مارا تو ایک مچھلی نے اسی وقت اللہ کے حکم سے اپنا منہ کھول دیا. حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام مچھلی کے پیٹ میں چلے گئے, ابھی تک ان کو اپنی غلطی کا احساس نہیں تھا. جب مچھلی کے پیٹ میں پہنچ گئے اور مچھلی اپنے پیٹ میں یونس کو لے کر کے سمندر میں تیر رہی ہے, میرے بھائیوں, مچھلی کے پیٹ میں پہنچنا اور وہاں زندہ رہنا یہ اللہ کی طرف سے کمال تھا. اللہ تعالیٰ نے مچھلی کو حکم دیا تھا کہ تو یونس کو نگلے گی لیکن کھائے گی نہیں. حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں سمندر کی تہ میں ہیں, اور وہاں آپ کو احساس ہوا کہ میں نے رب کے حکم کے بغیر
अपनी बस्ती को छोड़ दिया है। फौरन हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की, ला इलाहा इल्ला अंता सुभानका इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन। अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के तौबा और इस्तग़फ़ार को और उनकी दुआ को कबूल किया। मछली को हुक्म दिया, मछली ने यूनुस को समंदर के साहिल पर डाल दिया। अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी हिफाजत फरमाई। मैं वाकई की तफसील में नहीं जाना चाहता हूँ और ना मेरे मौजू से मुताल्लिक है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कायनात के इमाम हैं, सबसे अफजल हैं, लेकिन आप एक दिन में 100 मरतबा अल्लाह से तौबा और इस्तग़फ़ार करते हैं, एक दिन में 70 से ज़्यादा मरतबा अल्लाह से तौबा और इस्तग़फ़ार करते हैं। अल्लाह ने फरमाया, इज़ा जाअ नसरुल्लाहि वल फतह वरअयता अन्नास यदखुलून फी दीनिल्लाहि अफवाजा फसब्बिह बिहमद रब्बिका वस्तग़फिरहु इन्नहु काना तव्वाबा। फसब्बिह बिहमद रब्बिका, आप अपने रब की तस्बीह बयान कीजिए, आप अपने रब के हम्द बयान कीजिए। वस्तग़फिरहु, और अल्लाह से इस्तग़फ़ार कीजिए। इन्नहु काना तव्वाबा, बेशक वो तौबा को कबूल करने वाला है। यही वजह है इमाम कायनात मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह से कसरत से तौबा करते थे, हमेशा अल्लाह के जिक्र से आपकी जुबान तर रहती थी। अम्मा आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा कहती है, काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यज़्कुरुल्लाह कुल्ला अहयानिही, हमेशा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह का जिक्र करते रहते थे, कभी आपकी जुबान जिक्र इलाही से खाली नहीं रहती थी। और यही आपने अपनी उम्मत को भी सिखाया, आपने अपने सहाबा को भी यही दर्स दिया। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दुआ सिखाई, जो हम नमाज के आखिर में तशहुद के बाद दरूद के बाद पढ़ते हैं, अल्लाहुम्मा इन्नी ज़लमतु नफ़्सी, ऐ अल्लाह बेशक मैंने अपने नफ्स पर जुल्म कर लिया, अल्लाहुम्मा इन्नी ज़लमतु नफ़्सी ज़ुल्मन कसीरन वला यग़फिरु ज़ुनूबा इल्ला अंता। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह दुआ सिखाई कि अपने जुल्म का एहसास हो, अपने गुनाह का एहसास हो, अल्लाह से मगफरत तलब करो, इस्तग़फ़ार तलब करो। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस दुआ का एहतमाम करते थे। हमारे नबी ने हमको हुक्म दिया है कि हम नमाज में, तशहुद में, दरूद के बाद ये दुआ पढ़ें, अल्लाहुम्मा इन्नी ज़लमतु नफ्सी। आपने खुद भी इसका एहतमाम किया, अपने सहाबा को हुक्म दिया, अपनी उम्मत को भी हुक्म दिया। मेरे भाइयों, ये अल्लाह का करम है, ये अल्लाह का एहसान है। हम किसी से मोहब्बत करते हैं और हमारे ताल्लुकात किसी से वसी होते हैं, लेकिन एक बार दो बार वो गलती करता है, हमारी नज़रों से गिर जाता है, हमारी दोस्ती में दरारें आ जाती हैं, हमारे रिश्ते टूट जाते हैं। लेकिन कुर्बान चाहिए उसे रब्बे कायनात पर जो अपने बंदों से और ज़्यादा मोहब्बत करने लगता है, तौबा की तौफीक देता है। मैं आपको ये बात बताते चलूँ, बहुत खुशनसीब हैं हम लोग, दुनिया में बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने गुनाह किया और गुनाह करते हुए चले गए, उनको तौबा की तौफीक नहीं हुई। गुनाह किया और करते हुए चले गए, तौबा की तौफीक नहीं हुई। अल्लाह ने हमारी ज़िंदगी को बाकी रखा ताकि हम तौबा करें, ताकि हम इस्तग़फ़ार करें। ये अल्लाह का बहुत बड़ा करम है, अल्लाह तबारक व तआला ने एहसान किया। अगर कोई भी इंसान सच्चे दिल से तौबा करता है, अल्लाह से इस्तग़फ़ार करता है, तो अल्लाह तबारक व तआला उसके गुनाह को ज़रूर माफ़ करते हैं। अल्लाह का वादा है, अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों के गुनाहों को माफ़ करता है। शर्त यह है कि इंसान अपने गुनाह का एहसास करे, अपने गलती का एहसास करे। अल्लाह ताला ने फरमाया सूरह ज़ुमर के अंदर, कुल या इबादियल्लज़ीना असरफू अला अन्फुसिहिम, कह दीजिए हमारे ऐ बंदो जिन्होंने अपने नफ्स पर जुल्म कर लिया है, अपने नफ्स पर ज़्यादती कर ली है। अल्लाह तक़नतु मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो। इन्नल्लाह यग़फिरु ज़ुनूब जमीआ, बेशक अल्लाह ताला तमाम गुनाहों को माफ़ कर देगा। इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम, बेशक वो बख्शने वाला है, वो रहम करने वाला है, वो माफ़ करने वाला है। हमारी मस्जिद में बैठे हुए बहुत सारे लोग कुछ छोटे गुनाह में मुब्तला हैं, कुछ बड़े गुनाह में मुब्तला है। मौका है, अल्लाह ने हमको मौका दिया, हम किसी और वक्त का एहसास न करें, अभी बैठे हुए रब के दरबार में
अपने दिल से, सच्चे दिल से तौबा कर लें, अल्लाह का वादा है अल्लाह माफ करेगा। मेरी माएँ, मेरी बहनें, मेरी बेटियां, हमारे लोग जितने भी बैठे हैं, तमाम लोग अल्लाह से अभी तौबा करें। जुमा का वक्त दुआ की कबूलियत का वक्त होता है, अपने दिल से दुआ करें, अल्लाह तबारक व तआला को हाजिर और नाजिर जानकर दुआ करें। वो रब्बुल जलाल जो अपने अर्श पर होते हुए अपने बंदे के शह रख से भी ज्यादा करीब है, उसकी उसके पावर को, उसकी कुव्वत को, उसकी ताकत को समझते हुए हम उससे दुआ करें। अल्लाह तबारक व तआला का ऐलान है, ऐ मेरे बंदे, तू समंदर के झाग के बराबर भी और पहाड़ों और आसमानों की बुलंदियों के बराबर भी अगर गुनाह करके आता है, मुझसे तौबा करेगा, मैं तेरी तौबा को कबूल करूँगा, मैं तेरे गुनाहों को माफ करूंगा। मेरे भाइयों, हम तो माइल बकरम हैं, कोई साहिल ही नहीं। अल्लाह का ऐलान है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाह ताला सुबह को अपने हाथ फैलाता है ताकि रात में गुया करने वाला तौबा कर ले, रात को अपने हाथ फैलाता है ताकि दिन में गुनाह करने वाला तौबा कर ले। हम कितने बदनसीब हैं कि रात दिन गुनाह करते हैं, न दिन में तौबा की तौफीक होती है न रात में तौबा की तौफीक होती है। قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله। اے میرے بندو, جنہوں نے اپنے نفس پر ظلم کر لیا ہے, اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو۔ آپ ہمیشہ یہ دعا اور یہ آیت پڑھتے رہتے ہیں, ان اللہ لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء۔ اللہ تعالی شرک کو معاف نہیں کرے گا, شرک کے علاوہ جتنے گناہ ہیں اللہ معاف کر دے گا۔ یہ آیت سننے کے بعد بہت سارے لوگ شرک سے توبہ نہیں کرتے ہیں, کیوں؟ اس لیے کہ اگلا اسٹیپ جو ہے وہ نہیں بتایا جاتا, اگلا اسٹیپ نہیں بتایا جاتا۔ ہو سکتا ہے ہماری اس مسجد کے اندر بیٹھا ہوا کوئی شخص قبر پرست ہو, جو قبروں پر جاتا ہے, جو مزاروں پر جاتا ہے, جو درگاہوں پر جاتا ہے, جو شرکیہ کام کرتا ہے, جو غیر اللہ کا نیاز کرتا ہے۔ میں خصوصی طور پر اس شخص سے کہتا ہوں, اللہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے, اللہ کے توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے۔ اللہ کے بندے, آج تو توبہ کر لے, آج توبہ کر لے۔ شرک کرنے والا, بدعت کرنے والا, گناہ کرنے والا, مزاروں پر جانے والا, درگاہوں پر جانے والا, غیر اللہ کا نیاز کرنے والا, غیر اللہ کا قسم کھانے والا, بدعات و خرافات میں مبتلا انسان, غیر اللہ کے نام کی قربانی دینے والا, آج اگر اس کو اپنی غلطی کا احساس ہو جائے اور آج وہ توبہ کر لے کہ اے اللہ, مجھے معلوم نہیں تھا, میں نے بہت سارے گناہ کیے, لیکن آج میں تیرے حضور توبہ کرتا ہوں, آج میں تیرے حضور اپنے گناہوں کی معافی مانگتا ہوں۔ میرے بھائیو, اللہ کا اعلان ہے, بڑے سے بڑا گناہ کیا ہوا ہو اللہ اس کو معاف کر دے گا۔ اور یہی نہیں بلکہ یہ بات بھی سن لیں, اگر کوئی شخص شرک و بدعات میں مبتلا ہے اور آج ابھی سچے دل سے توبہ کیا, 50 سال 60 سال 70 سال 80 سال عمر گزارنے کے باوجود, شرک میں مبتلا ہونے کے باوجود ابھی جمعہ کی نماز میں توبہ کر لیا اور جمعہ کی بعد اس کا انتقال ہو گیا, وہ جنت میں جائے گا انشاءاللہ۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو توبہ کی توفیق دے۔ ہمارے بہت سارے بھائی اور بہنیں یہاں ہوں گے جو ابھی تک قبروں پر, مزاروں پر حاضری دیتے رہے ہوں گے, آج اللہ کے حضور میں توبہ کر لیں, توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ یقیناً معاف کرنے والا ہے۔ اللہ نے فرمایا, وَمَنْ يَعْمَلْ سُوءًا, جو شخص گناہ کا کام کرتا ہے, او یظلم نفسہ, یا اپنے نفس پر ظلم کرتا ہے, ثم یستغفر اللہ, پھر وہ اللہ سے استغفار کرتا ہے, اللہ نے فرمایا, یجد اللہ غفور رحیما, تو وہ اللہ کو بخشنے والا, رحم کرنے والا پائے گا, بخشنے والا, رحم کرنے والا پائے گا۔ مشرک بھی اگر اللہ سے توبہ کر لے, اللہ اس کے شرک کو معاف کر دے گا۔ اس لیے میرے بھائیو, ہم اللہ سے توبہ کریں۔ توبہ یہ نصیب والوں کو توفیق ہوتی, توبہ ہر ایک کو توفیق نہیں ہوتی ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے گناہوں کا احساس کریں۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے ہم گناہ نہیں کرتے ہیں تو بھی ہم کو توبہ اور استغفار کا اہتمام کرنا چاہیے۔ فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا۔ اللہ نے اعلان کیا ہے کہ اگر تم استغفار کرو گے, توبہ کرو گے, اللہ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا۔ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا
अल्लाह आसमान से बारिश बरसाएगा, गुनाहों को भी माफ़ करेगा और तुम्हारे खेतों में सैराबी के लिए आसमान से बारिश भी बरसाएगा। युरसिलिस्समा अलैकुम मिदरारा व युमदिदकुम बिअमवालिन व बनीन, अल्लाह तुम्हें माल भी देगा, औलाद भी देगा। अल्लाहु अकबर। इस्तग़फार करो अल्लाह से औलाद की हुसूल के लिए, इस्तग़फार करो अल्लाह से बारिश के लिए, इस्तग़फार करो अल्लाह से माल में औलाद में इजाफे के लिए। अगर हम इस्तग़फार का एहतमाम करते रहेंगे अल्लाह तबारक व तआला दुनिया और आखरत संवार देगा। फ़कुलतु इस्तग़फिरू रब्बकुम इन्नहु काना गफ्फारा युरसिलिस्समा अलैकुम मिदरारा व युमदिदकुम बिअमवालिन व बनीन व यजअल लकुम जन्नातिन व यजअल लकुम अनहारा। मेरे भाइयों, हमें चाहिए कि हम कसरत से तौबा और इस्तग़फार करें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा में बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने जब अपने गुनाह का एहसास किया तो अल्लाह से तौबा नहीं बल्कि फिदाइयत का वो सबूत पेश किया जो रहती दुनिया तक याद किया जाएगा। कई सहाबी हैं जब उनसे गलती हुई उन्होंने नबी के सामने अपने आप को पेश कर दिया। उनको मालूम था कि ये ऐसा गुनाह है कि इस गुनाह से मेरी जान ली जा सकती है, लेकिन फिर भी हज़रत मुआज़ अस्सलमी और दूसरे सहाबा कई हैं जिन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर में पहुंच करके अपनी गलती का इकरार किया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक उनको गड्ढा खोद करके उसके अंदर डाला गया, पत्थरों से मार कर हिला कर दिया गया। उनका जज्बा कैसा रहा होगा, उनका ईमान कितना मजबूत रहा होगा जिन्होंने अपने गुनाहों से तौबा के लिए अपनी जान भी अल्लाह के हवाले कर दी। वहाँ सहाबा ने ऐसे लोगों के बारे में फरमाया कि कितना नापाक खून है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नहीं नहीं, अल्लाह ताला ने इसके तौबा को कबूल किया। बस के बारे में आता है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इसके तौबा को ऐसा कबूल किया है कि पूरी बस्ती वालों पर तकसीम हो जाए तो सारे लोगों को अल्लाह जन्नत में डाल देगा। मेरे भाइयों, सहाबे किराम को इस बात का एहसास था, वो हमेशा अल्लाह से तौबा और इस्तग़फार का एहतमाम करते थे, हमेशा अपने गुनाहों का एहसास करते थे। और सिर्फ इसीलिए नहीं बल्कि आमाल की कबूलियत के लिए भी तौबा और इस्तग़फार का एहतमाम करना। हमारे बहुत सारे साथी नमाज पढ़ते हैं, रोज़ा रखते हैं, सदका व खैरात करते हैं, हज और उमरा करते हैं, कुरान की तिलावत करते हैं, ये अमल उनको मगरूरी में मुब्तला कर देता है। वो समझते हैं हम बहुत नेक हो गए हैं। नहीं मेरे भाइयों, आपने नमाज पढ़ा कबूल हुई कि नहीं, रोज़ा रखा अल्लाह ने कबूल किया कि नहीं, कुर्बानियाँ दी कबूल हुई कि नहीं, हमें नहीं मालूम है। नेकियां करने के बावजूद सहाबे किराम अल्लाह से डरते थे। यही वजह है कि हम नमाज पढ़ने के बाद जब नमाज से फारिग होते हैं अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, फौरन क्या कहते हैं, अल्लाहु अकबर, अस्तग़फिरुल्लाह, अस्तग़फिरुल्लाह, अस्तग़फिरुल्लाह। क्या मतलब, हम तो नमाज पढ़ रहे थे, इस्तग़फार का क्या मतलब? अय रब्बे ज़ुल जलाल, मैंने तेरी इबादत की है, मैंने दो रकात नमाज पढ़ी है, चार रकात नमाज पढ़ी है, हो सकता है कोई कोताही हो गई हो सकता है कोई गलती हो गई हो, अय अल्लाह हमारी उस कोताही को माफ़ कर दे, अय अल्लाह हमारी नेकी को कबूल फरमा ले। अस्तग़फिरुल्लाह, नमाज पढ़ने के बाद भी हम तौबा और इस्तग़फार करते हैं। मेरे भाइयों, इस्तग़फार को लाजिम पकड़ो, मर्द हजरात भी औरतें भी, ना सिर्फ अपने लिए बल्कि अपने माँ बाप के लिए भी इस्तग़फार करो। वो मशहूर हदीस आपने सुनी होगी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं एक शख्स जिसको अल्लाह ने जन्नत में दाखिल कर दिया, कुछ दिनों के बाद जन्नत में उसको और ऊंचा मकाम मिल गया, उसको और ऊंची मंजिल मिल गई। वो शख्स अल्लाह से कहता है, अय अल्लाह मैं मर चुका हूँ, मेरे आमाल का सिलसिला मुनक़ हो चुका है, तू जन्नत में मुझे ये प्रमोशन क्यों दिया, किस वजह से दिया? तो अल्लाह तआला कहता है इस्तिग़फारी वलदिका लका, तेरी औलाद ने तेरे लिए इस्तग़फार किया था इसलिए आज तेरे दर्जे को बुलंद कर दिया। मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, मेरी माँ और बहनों जिनके वालिदैन इंतकाल कर गए हैं, ना सिर्फ अपने लिए इस्तग़फार करो अपने उन अब मरहूमीन के लिए, अपने वालिदैन के लिए भी इस्तग़फार करो, हमारी दुआएं उनके हक में कबूल होंगी। जिस तरीके से अल्लाह ताला माँ बाप की दुआओं को औलाद के हक में कबूल करता
है, इसी तरह औलाद की दुआ माँ बाप के हक में भी कबूल करता है। हम अपने माँ बाप के लिए जमीन पर दुआ करेंगे, अल्लाह ताला अर्श पर हमारी दुआ कबूल करके हमारे वालिदैन को जन्नत में प्रमोशन देगा। हमें इस यकीन के साथ दुआ करनी चाहिए। तो अपने लिए दुआ करना, अपने वालिदैन के लिए दुआ करना, अपने तमाम भाइयों के लिए भी इस्तग़फ़ार करना। आपने वो हदीस बारहा सुनी होगी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि जब तुम अपनी मैयत को कब्र में उतार दो तो आपने फरमाया इस्तग़फिरू लियाखीकुम फइन्नहू अलान युसअल, अपने इस दफन किए हुए भाई के लिए तुम इस्तग़फ़ार करो, इसलिए कि अभी फरिश्ते पहुँचेंगे, इससे सवाल व जवाब होगा। मेरे भाइयों, हमारा दीन कितना प्यारा दीन है। हमारा दीन सिर्फ हमें अपने लिए जीने का सबक नहीं देता है, हमारा दीन हमें कहता है हम अपने लिए दुआ करें, अपने वालिदैन के लिए दुआ करें, अपने मरहूमीन के लिए दुआ करें, आम मुसलमानों के लिए दुआ करें। कितना प्यारा दीन है मेरे भाइयों। इसलिए आओ तौबा और इस्तग़फ़ार को लाजिम बनाएं। उठते बैठते चलते फिरते खाते सोते हमेशा अल्लाह के लिए तौबा और इस्तग़फ़ार अल्लाह के हुजूर करते रहें। तौबा और इस्तग़फ़ार ये तो आम बात हुई, लेकिन अगर कोई इंसान गुनाहों से तौबा करता है तो उसके कुछ शराइत हैं जो मैं आपके सामने बयान करके अपनी बात ख़त्म करता हूँ। अगर किसी गुनाह से आप तौबा करते हैं, कोई गुनाह हो गया, तो गुनाह से तौबा करने के लिए पहली शर्त यह है कि इखलास होना चाहिए। बहुत सारे लोगों को हमने देखा है, आपने भी देखा होगा, रस्मी तौर पर तौबा अस्तग़फ़िरुल्लाह नहीं, दिल से एहसास, जहन दिमाग सब इस बात का एहसास करे कि हमें उस रब्बे ज़ुल्जलाल के सामने तौबा करना है, इखलास के साथ किया जाए। जो काम इखलास के साथ नहीं होता है अल्लाह उसको कबूल नहीं करता है। दुनिया में बड़े बड़े काम हुए लेकिन इखलास से खाली है तो अल्लाह उसको कबूल नहीं करता। दुआ में भी तौबा में भी इखलास होना चाहिए। दूसरी बात, निदामत का एहसास होना चाहिए। आपने क्या गलती की है उस गलती पर शर्मिंदगी होनी चाहिए, उस गलती पर निदामत का इजहार होना चाहिए। जब इंसान अपनी गलती पर निदामत और शर्मिंदगी का इजहार करता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसके गुनाह को माफ करते हैं। तीसरी शर्त, आइंदा ना करने का वादा है। आइंदा ना करने का, हम अल्लाह से वादा करें हो जाएगा अल्लाह माफ करेगा फिर तौबा करेंगे, लेकिन जानबूझकर बहुत सारे लोग चोरी करते हैं फिर तौबा करते हैं, फिर चोरी करते हैं फिर तौबा करते हैं, यानी रस्मी तौर पर शराब पीते हैं तौबा करते हैं, जिना करते हैं तौबा करते हैं। नहीं, रात भर मैं पिए सुबह दम तौबा कर ली, रात भर मैं पिए सुबह दम तौबा कर ली, रिंद के रिंद रहे हाथ से जन्नत न गई, अल्लाह इसे तौबा को कबूल नहीं करता। हमें एहसास होना चाहिए कि हमने गुनाह किया है और अल्लाह के सामने हमें ये वादा करना है कि ऐ अल्लाह अब ये गुनाह हम नहीं करेंगे। हमें अपने गुनाह का एहसास हुआ है फिर भी अगर गुनाह हो जाता है तो फिर तौबा करेंगे, लेकिन पहले से ही हमारे जहन में ये बात हो तौबा भी कर लेते हैं गुनाह भी कर लेंगे। नहीं, आप इंसानों को धोखा दे सकते हैं अल्लाह को नहीं दे सकते हैं। तो इस तरीके से तीसरी शर्त यही है कि हम अपने गुनाहों पर निदामत का इजहार करें और उसको हमेशा छोड़ने का पक्का अहद कराएं। इसी तरीके से चौथी शर्त यह है कि तौबा का दरवाज़ा बंद होने से पहले कर लें। तौबा का दरवाज़ा दो तरह का बंद होता है, एक कब सूरज रोज़ाना पूरब से निकलता है पश्चिम में डूबता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब सूरज पश्चिम से निकल जाएगा तो तौबा का दरवाज़ा बंद हो जाएगा। अल्लाह ताला हमें उस वक्त से पहले इस दुनिया से उठा ले, वो वक्त हमें अल्लाह तबारक व तआला ना दिखाए, इसलिए कि वो वक्त बहुत ख़तरनाक वक्त होगा। तो एक तो वो है कि क़यामत का दिन होगा, सूरज पूरब के बजाय पश्चिम से निकलेगा, तौबा का दरवाज़ा बंद हो जाएगा, और दूसरा हमारे और आपके लिए तौबा का दरवाज़ा बंद होना। वो कब बंद होता है? वो उस वक्त बंद होता है जब इंसान मौत की हिचकियां लेने लगता है, जब डॉक्टर जवाब दे देता है मौत की हिचकी, जिंदगी का आखिरी वक्त और मौत का मरहला जब शुरू हो जाता है, जब अपने सामने वो मखलूकात को फरिश्तों को देखने लगता है
उस वक्त तौबा का दरवाजा बंद हो जाता है। हमारे बहुत सारे साथी यही सोचते हैं कि जिंदगी के आखिरी मौका पर तौबा कर लेंगे। मेरे भाइयों, वो मौका किसको नसीब होता है? अचानक मौत, हार्ट अटैक आ गया, आदमी का एक्सीडेंट हो गया, कोई अचानक हादसा हो गया, जलजला आ गया, सैलाब आ गया, देखते ही देखते बस्तियां उजड़ जाती हैं, तौबा का मौका नहीं मिलता है। या अगर इंसान हॉस्पिटल की चारपाई पर मिलता है तो उस वक्त अपने सेहत की फिक्र रहती है, तौबा से महरूम हो जाता है। तो ऐसा शख्स जो जिंदगी के उस स्टेज पर पहुंच गया है कि मौत की हिचकियां शुरू हो गई हैं और फरिश्ते दिखाई देने लगे हैं, तो मौत का तौबा का दरवाजा बंद हो जाता। उस वक्त तौबा करेंगे तो नहीं कबूल होगा। उस वक्त फिरौन ने भी तौबा किया था, फिरौन ने भी उस वक्त तौबा किया था, लेकिन अल्लाह ने कबूल नहीं किया। आखिरी बात, तौबा का ताल्लुक अगर हुकूक लिबास से है तो सिर्फ तौबा करने से माफ नहीं होगा। आपने किसी पड़ोसी का, किसी भाई का, किसी बहन का, किसी साथी का हक दबा लिया है, रुपया, पैसा, जमीन, जायदाद, आप कितना भी तौबा कर ले माफ नहीं होगा। तौबा के साथ साथ उसका हक वापस करना है, उसकी जमीन, उसकी जायदाद, उसका रुपया, उसका पैसा। हुकूक लिबास से अगर उसका ताल्लुक है तो जब तक आप उसका हक उसके हवाले नहीं करेंगे तौबा कबूल नहीं होगा। ये चंद बातें थी। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हम सबको तौबा और इस्तगफार की तौफीक इनायत फरमाए। अल्लाह हम सबको सच्चा पक्का मुसलमान बनाए। अल्लाह तबारक व तआला हमारे तौबा इस्तगफार को कबूल फरमाए। अल्लाह जब तक दुनिया में रखे, इस्लाम पर कायम रखे, खात्मा हो तो ईमान बिल खैर पर हो। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। आमीन।